किसान साथियों, अगर हम बात करें प्रधानमंत्री किसान ट्रैक्टर योजना की, तो इसका उद्देश्य किसानों की खेती को बढ़ावा देना और किसानों की आय को बढ़ाने का जो उद्देश्य से ये चलाई गई थी। इस योजना को 2022 में चलाया गया था। इस योजना के तहत किसान साथियों को ट्रैक्टर की खरीद पर 20 से 50% की सब्सिडी सरकार द्वारा दी जाएगी। पीएम किसान ट्रैक्टर योजना का लाभ पाने के लिए किसान साथियों को निकटतम जन सेवा केंद्र में अपना आवेदन करना होगा। किसान साथी जन सेवा केंद्र कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से ऑफलाइन भी आवेदन कर सकते हैं। देश के कई राज्यों में इस योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन स्वीकार किए जाते हैं। किसान साथियों, अगर आपको भी इस योजना का पूर्ण लाभ उठाना है, आवेदन से लेकर लाभ प्राप्ति तक की पूरी जानकारी आप F2D मोबाइल ऐप के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। अभी जाके डाउनलोड कीजिएगा, प्ले स्टोर ऐप स्टोर पर उपलब्ध है। धन्यवाद, जय हिंद।